आप बता रही है मैं 20 साल से परेशान थी। तो 20 साल से कहाँ कहाँ दर्द था आपके? यहाँ शुरू हुआ था कमर, पहले कमर में होता था, फिर यहाँ शुरू हुआ। ठीक है। उसके बाद से मेरा पहना दुखा ठीक बहुत ज्यादा। और ये तुम्हारे पैर सुनने होने लगे, इसमें ठंडा ठंडा चलता है, ठंडा ठंडा सा चलता है तुम्हें? एकदम नहीं चल पा रही। हाँ एकदम नहीं चल पा रही थी। और मेरे पास जब आई क्या घंटे रोई तुम? वही दुख से रो रहे थे। कितने घंटे रोई बता? मैं मना कर रहा, मैंने डांटा भी है तुम्हें, काफी डांटा नहीं डांटा? जब तक हाँ। तब तक रो रहे थे, चिंता में। हाँ रो रहे थे और मैंने डांटा था। मैंने जो कह दिया मैं घर जा भाग जाऊँ से, ऐसे ही बोला मैंने मैं ट्रीटमेंट नहीं दूंगा। बोला नहीं बोला मैंने? होने के लिए डांटे थे, ठीक हो जाओ। हाँ ठीक हो जाओगी। और ये तुमने ढाई साल पहले तुमने ऑपरेशन करा लिया। ऑपरेशन के बाद में तुम्हें कोई फायदा नहीं मिला। और तुम्हें ऑपरेशन कराने के बाद में डरती थी कि ऐसा हो कि मेरी हड्डी टूट जाए या मेरी कोई नस खराब हो जाए। डरती थी। और आप 2 दिन रोई थी बराबर। और उसके बाद में तुम इन दोनों को लेके आई। इनके भी ऑपरेशन बोल रखे थे दोनों के। तुम्हारी पोजीशन ठीक। हाँ तो ये आप ठीक है? ये ठीक है। अब आप ये बता, आप कोई ऑपरेशन की जरूरत नहीं है तुम्हें? अब तो अच्छा लगा आपको? आपके शरण में आ गए, हम ऑपरेशन करना पड़ेगा, कोई मालूम हो गया, हम अपने भाई शरण में आ गए। तू काम वाम करा करो। ये जो कह रही है ज्यादा जवान मत बना देना। पता चला हम छोटे छोटे ये छोटी हो जाए हमसे। अब ये पैरालाइज से बच गई तुम, नहीं पैरालाइज जैसी हो गई बिल्कुल। और ये शोल्डर वोल्डर ठीक है? देख लो ऊपर करके अब तो ठीक है। सीना वीना कसा था वो सीना वीना ठीक है? और आप ये हाँ बिल्कुल नहीं हो पाती थी। तो आप खुश हैं? तो बढ़िया है, आपको मैं ठीक कर दूँ। ठीक है ठीक है। ये पूर्वांचल से आई है और इनकी वीडियो हमने पहले भी डाली थी। तो इन्होंने ऑपरेशन करा लिया। इन्होंने सर्वाइकल था। कितने साल से सर्वाइकल था आपको? 3 साल से 3 साल हो गया, 2-2.5 साल। 3 साल से सर्वाइकल का ऑपरेशन कितना टाइम हुआ? 2.5 साल ऑपरेशन होगा। और ये बहुत डरती थी ट्रीटमेंट लेने से, मगर अब इनका डर धीरे धीरे खत्म होगा। पहले ये डर लगता था कि मेरी गर्दन टूट ना जाए, हाथ टूट ना जाए, इस वजह से ये ट्रीटमेंट नहीं ले पा रही थी। और ये इन्होंने ऑपरेशन करा लिया। जब इन्होंने ऑपरेशन करा लिया तो ये इन दोनों को साथ लेके आई कि साथ तुम ऑपरेशन मत कराओ, मैंने तो ऑपरेशन करा लिया, मैं बहुत परेशान हूँ। तो ये दर्द आप लोग खुश हैं? ऑपरेशन से बच गए तो आप लोग काफी खुश हैं। और लोग ऑपरेशन ना कराएं, है ना? मैं बोलता हूँ ऑपरेशन ना कराएं जी, कोई ऑपरेशन ना कराए, यहाँ आके ट्रीटमेंट ले, सही हो जाएगा। हम तो आके यहाँ करा लें, अपना ऑपरेशन से बच जाएंगे।